अंडारे आपणକୁ प्रचुर मात्रा रे विटामिन बी कॉम्प्लेक्स मिले एथिरे विटामिन डी रो मात्रा भी रही। किंतु प्रश्न आसूची जे सिझा अंडा खाइले अधिक उपकार मिले ना आमलेट अंडा। देखो सिझा अंडा जितेबले आपण खाती सेतेबले आपण कोलेस्ट्रोल पार्ट को अलग करि परिबे जोटा हैला अंडार येलो पार्ट। किंतु जेतेबेले आपण आमलेट खाती सेतेबेले आपण येलो पार्ट को अलग करि पारंते नाही। आ कोलेस्ट्रोल सहित प्रोटीन जहाँ भी रही अंडारे सबू आपण खाती। तो जदि आपणकर कोलेस्ट्रोल बढ़िकी रहुची तेबे आपण सिझा अंडा अधिक खातु, कारण सिझा अंडारू आपण येलो पार्ट को अलग करि पारिबे। बाकी प्रोटीन, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, अन्य विभिन्न प्रकार विटामिन्स रही अंडारे, जो गुड़ाक आपण सिझा अंडा खाइले भी मिलिबो आ आमलेट खाइले भी मिलिबो।